एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है, मेरे गले में भी थोड़ा दर्द है। मुझे आज थोड़ा थ्रोट में पेन है, तो आज मैं थोड़ा काढ़ा बना के पीऊँगी और मैं आपको बताऊँगी भी कि कैसे बनेगा काढ़ा। और वो कहते हैं ना कि दादी और नानी के जो नुस्खे होते हैं ना, वो बहुत काम आते हैं। तो आज वही मैं अप्लाई करने वाली हूँ ताकि मेरा गला जो है वो थोड़ा तो चलिए किचन में चलते हैं और जल्दी से वो काढ़ा बनाना सीखते हैं मम्मी से। गाइस, जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता चल जाएगा कि मैंने काढ़ा कैसे बनाया। बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। कफ हो, गला ख़राब हो, खांसी हो, इससे वो सब कुछ ठीक हो सकता है। तो फ्रेंड्स, मैं अपनी किचन में आ चुकी हूँ और अब मैं काढ़ा बनाना स्टार्ट करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम 4 लोगों के लिए बना रहे हैं, तो 4 गिलास हमें पानी चाहिए, है ना मम्मी? 4 गिलास पानी चाहिए। फ्रेंड्स, मैंने 4 गिलास पानी ले लिया है और काढ़े में डालने के लिए ये सब सामान मैंने निकाल लिया है। तो मैं आपको बताती हूँ ये क्या क्या है। ये है नीम के पत्ते, ये दालचीनी और 10 काली मिर्च, ये तुलसी, 2 इलायची, 2 लौंग, ये गुड़ है और थोड़ा सा अदरक, और ये हल्दी है। हल्दी बहुत एंटीबायोटिक होती है और इससे बहुत फ़ायदा होता है। ये सब हमने पीस लिया है और गुड़ भी कूट के डालना है और अदरक कस के डालना है ना? अदरक भी कस के डालना है। 1 चुटकी और ये दालचीनी ऐसे डाल दो। दालचीनी ऐसे ही डाल देंगे और नमक भी ऐसे ही डाल देंगे। हल्दी से और हल्दी 1 चुटकी, बस 1 चुटकी हल्दी डालनी है। अभी हमने हल्दी डाल दी है पानी में और अब हम देखिए फ्रेंड्स, हमने ये डाल दिया लौंग, इलायची, काली मिर्च और हल्दी पानी में। नमक भी डाल दिया है। नमक आप अपने टेस्ट अनुसार ले सकते हैं। और ये दालचीनी है, ये तुलसी के पत्ते हैं और ये नीम के पत्ते हैं। इन सबको हमने डाल दिया है। देखिए ये देखो, ये भी बीच में मुझे परेशान करने आ जाता है। चाय नहीं है, चाय नहीं है, वो चाय नहीं है बेटे। मम्मा के गले में दर्द है ना, तो वो काढ़ा बन रहा है। हम काढ़ा पियेंगे। काढ़ा आप भी पियोगे? ठीक है, अल्विन भी काढ़ा पिएगा, है ना? हाँ कह रहा। और अल्विन के बाल कहाँ गए? अल्विन के बाल कौन ले गया? चिया ले गई। चिया ले गई अल्विन के बाल। आप भी चला देना डर पे, है ना? हम भी चला देंगे। हेलो कर दो सब। हेलो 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 फ्रेंड्स, हेलो हेलो। इट्स वेरी हॉट, बहुत गर्म है।
चाय के कप के बराबर आप इसको पी सकते हैं। और मैंने सबके लिए रख दिया है, वो लोग थोड़ी देर में पियेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इसको टेस्ट करके बताती हूँ कैसा है। Oh my God! पर काढ़ा तो काढ़ा ही होता है ना, पीना तो पड़ेगा ही, तभी तो सही होंगे। काढ़े को तो पीना जरूरी है, नहीं तो सही कैसे होंगे? चाहे कड़वा हो, काढ़ा तो कड़वा ही होता है। So thank you so much. Bye bye.